जी तो मेरे व्यूवर, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ हमारी नहारी बिल्कुल डन है। और ये मैंने यहाँ आटा रखा हुआ है घोल के, ये मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये तरी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये फ्राई प्याज है, ये ऊपर से गार्निश होगी। ये हरा धनिया और ये हरी मिर्चें, नींबू है, ये पुदीना है, ये गार्निश के लिए है। इसी के साथ ही निगत मुगल को दीजिए इजाज़त। कल फिर हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। अच्छा जी तो मेरे व्यूवर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ चिकन निहारी बन के तैयार हो चुकी है। इसी के साथ ही निगत मुगल को दीजिए इजाज़त। कल फिर हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे फ़ीडबैक देते रहा कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, रेसिपी को शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।